लो, आज हमारे पास आया है डेल का लेटीट्यूड का 7280 लैपटॉप 7270। तो इसमें 7270 डेल का लैपटॉप आया है। या i5 6 होता। इसमें हम रैम और SSD रिप्लेस करेंगे। तो सबसे पहले इसको बहुत ही ध्यान से इसके स्क्रू खोल लें। एक दो ये वाला भी खोल लेते हैं, ये भी खोल लेते हैं, ये भी खोल लेते हैं। ये खोल लिया हमने इसके सारे स्क्रू। जैसे स्क्रू खोले, इसमें लग रही है क्या नाम है DDR4 रैम लगेगी। DDR4 रैम ये लगा देते हैं हम 16 GB की इसमें रैम लगाते हैं बहुत ही ध्यान से। और SSD लगा देते हैं कंसिस्टेंट की M.2 NVMe SSD। अच्छे से पैक कर लेते हैं इसको, इसके अच्छे से टाइट। तो हम इसको चालू करके देख लेते हैं।